हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने iQOO 3 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको जो है ना कभी भी आपका मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती तो आपको कुछ छोटी छोटी कन्फर्मेशन यहाँ पर आपको कर लेनी है। मैं आपको बताता हूँ क्या। देखिए, स्टेटस बार ओपन करेंगे, इसमें आपको चेक करना है कि आपका ब्लूटूथ जो है वो किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड तो नहीं है। ये कनेक्टेड रहता है ना ब्लूटूथ, तब जाके हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको ब्लूटूथ बंद कर देना है और ये भी चेक करना है कि आपके मोबाइल फोन जो है वो साइलेंट मोड पे अगर एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड को भी आपको हटा देना है, ठीक है, अपने फोन से। और ये भी चेक करना है कि आपका मोबाइल फोन में जो एयरप्लेन मोड होता है ये आपका अगर चालू है एयरप्लेन मोड, इससे भी आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से भी साउंड की आवाज़ नहीं आती। जब भी एयरप्लेन मोड चालू होता है तो इसे बंद कर देना है, ठीक है। और एक चीज़ और चेक करने की आपके फोन में जो डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग है, अगर आपकी ये चालू रहती है इससे भी आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती, तो ये भी आपको बंद करनी है। अगर आपको स्टेटस बार में ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग अगर नहीं मिलती है तो आपको अपने मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये साउंड एंड वाइब्रेशन पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग सेलेक्ट करनी है। इसके अंदर आपको ये डू नॉट डिस्टर्ब के ऑप्शन के सामने वाला बटन आपका अगर चालू है तो इसे आपको बंद कर देना है, ठीक है। ये ब्लैक कलर में ऑफ रहना चाहिए। तो ये मैंने आपको डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग को बंद करने के दो तरीके बता दिए, ठीक है। तो दोस्तों ये छोटी छोटी बातें भी आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको कुछ और भी प्रोसेस बताता हूँ। देखिए, कभी भी आपका मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की आवाज़ नहीं आती है ना, तो आपको अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। रीस्टार्ट कैसे करेंगे? देखिए, मोबाइल फोन के साइड में जो पावर बटन है इसे उंगली से दबा के रखना है तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है? देखिए, हमारा मोबाइल फोन जो है हैंग करता है, स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं जो है वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है कि आपको जो है ना, ये देखिए, आपका जो मोबाइल फोन का स्पीकर होता है इसे आपको ना हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि इसके अंदर ना धूल मिट्टी थोड़ी बहुत जमा हो जाती है जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड में प्रॉब्लम आती है। तो इसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या प्रेशर नहीं लगाना है, नहीं तो आपके स्पीकर के मोबाइल फोन के स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल खराब हो सकता है। तो आपको इसे हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सिस्टम एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है ना कि मोबाइल फोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का सिस्टम जो है वो अपडेटेड ना होने की वजह से भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फोन का सिस्टम आपको कैसे चेक करना है? इसके लिए मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इंटरनेट ऑन करना है और इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके बाद आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है उसे आपको टैप कर देना है। इससे क्या होगा, आपके मोबाइल फोन का सिस्टम अपडेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों इसके बाद आपको आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन को रीसेट करना है, ठीक है। देखिए, आपको अपने फोन को रीसेट तभी करना है जब आपको मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। तो देखिए, मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। तो आपका मोबाइल फोन जो है ना रीसेट हो जाएगा और आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको रीसेट करने से पहले ना दो बातें ध्यान रखनी है। आपको पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आपको किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लेना है। और दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बता दिए सारे यूज करिए तो आपके फोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, जो आपके एरिया के आसपास होगा, वहां आपको चले जाना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हो सकता है कि आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के दिक्कत की वजह से आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड में प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी प्रोसेस बताए मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन की सॉफ्टवेयर की कमी की वजह से स्पीकर की साउंड में प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए प्रोसेस से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।